हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। होप यू ऑल फाइन। आज का हमारा टॉपिक है इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स इन फिनेमिक साउंड्स। तो जैसा कि हमें पता है कि हमारी इंग्लिश में टोटल 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं, जिसमें 5 वोवल्स और 21 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। इंग्लिश अल्फ़ाबेट को फनीमिक साउंड्स में पढ़ने से पहले एक बार रिवाइज़ करते हैं कि फनीमिक साउंड्स कितनी होती हैं और कौन कौन सी होती हैं। तो फनीमिक साउंड्स टोटल हमारे पास 44 होती हैं, जिसमें से 12 वोवल्स, 8 डिप्थोंग्स और 24 कॉन्सोनेंट्स होते हैं। अब डिस्कस करते हैं कि ये वोवल्स कितने हैं और क्या होते हैं। तो फनीमिक साउंड्स में 12 वोवल साउंड्स होती हैं, जिसमें पहली साउंड है बड़ी ई, फिर ई, फिर ऊ, फिर ऊ, फिर ए, अ, अर, औ, ए, जंपी साउंड आ, ओ। अब बात करते हैं डिप्थोंग्स की। तो डिप्थोंग्स में टोटल 8 साउंड्स होती हैं, वो हैं ईय, ए, उअ, ओई, औ, एय, आई, आउ। अब आते हैं कॉन्सोनेंट साउंड्स पर। कॉन्सोनेंट साउंड्स टोटल 24 साउंड्स होती हैं, वो हैं प, ब, ट, ड, च, ज, क, ग, फ, व, थ, द, स, ज, श, ज, म, न, अंग, ह, ल, र, व और य। अब डिस्कस करते हैं कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स को फनीमिक साउंड्स में कैसे बोला जाएगा। तो ए लेटर को बोला जाएगा ए, बी को बोला जाएगा बी, सी को बोला जाएगा सी, डी को बोला जाएगा डी, ई को बोला जाएगा ई, एफ को बोला जाएगा एफ, जी को बोला जाएगा जी, एच को बोला जाएगा एच, आई को बोला जाएगा आई, जे को बोला जाएगा जे, के को बोला जाएगा के, एल को बोला जाएगा एल, एम को बोला जाएगा एम, एन को बोला जाएगा एन, ओ को बोला जाएगा औ, पी को बोला जाएगा पी, क्यू को बोला जाएगा क्यू, आर को बोला जाएगा आ, एस को बोला जाएगा एस, टी को बोला जाएगा टी, यू को बोला जाएगा यू, वी को बोला जाएगा वी, डब्लू को बोला जाएगा डब्ल्यू, एक्स को बोला जाएगा एक्स, वाई को बोला जाएगा वाई, जेड को बोला जाएगा जेड। तो आज के लिए बस इतना ही। If you learned anything from this video, then please do like, share and subscribe my channel. Also press the bell icon for regular updates. Thank you.